بسم الله الرحمن الرحيم. Today is the 16th lecture of the series. We started on the 8th of June, and now we are running through the month of July. These lectures will go until the end of August 2020, and there is a likelihood of your examination being held, physical examination being held in September, as per the guidelines given by the Higher Education Commission. So you should be ready for all this. We have so far taken up 3 novels in succession. One by Sara Saleri, the second by Ahmed Ali, and the third, which is under discussion now, by Mohsin Hamid. I have been trying to enlighten you about the technical aspect of a novel, apart from its contextual aspect. There are two sides of a piece of art. It may be a novel, it may be a poem, it may be a short story. The one relates to its outward form, and the other relates to its inward content. The content of a novel and the form of the novel. And you might have observed that good novels, they bear a homely synthesis between these two aspects, the external and the internal. This novel is an ultra-modern novel in the sense that it was written in the 21st century. It was published in the 21st century. It deals with a theme which belongs to the current century, the 21st century. It tells us about the transformation of a person, the conversion of a person from a downright worshipper of the American way of life to a reluctant, unhappy critic of the same culture and of the same way of life. This is the transformation which takes place in the character of Chinggis, who happens to stand in the middle of the novel, the hero of the novel. There are two characters only. Unlike a conventional novel, it does not have multiple characters. It has only one character. The other character is a passive one. The character of Chinggis is an active one. So there is a homogeneity between these two characters. And the man talks about himself as well as the general state of affairs as prevailing in the world, with a special reference to the United States of America, where he lived for a pretty long time, and from where he was obliged to call it a day and return to his homeland in sheer disgust. A novel
दो किरदारों पर मुश्तमिल है। एक किरदार हमारे मरकजी हीरो का है जिसका नाम चंगेज है, और दूसरा किरदार एक नामालूम शख्स का है जो बज़ाहिर हमें अमरीकी नज़र आता है, या अगर हमें नहीं नज़र आता तो चंगेज को वो अमरीकी नज़र आता है, और चंगेज उसको अमरीकी समझकर जबकि वो अनारकली बाजार में मटर गश्त कर रहा है, फिर रहा है, तो चंगेज उसको रोक लेता है, इंटरसेप्ट करता है, और जाहिर है कि इट इज क्वाइट नेचुरल कि चंगेज का दिल कर रहा होगा कि भाई अपने दुख सुख को खोलें, क्योंकि चंगेज का जो दिल था, जो सीना था, वो बहुत सारे दुखों से भरा हुआ था, क्योंकि उसने अमेरिका को अपना ख्वाब समझ रखा था। अमेरिका में वो रहता था, वहाँ की वो जंपल था, पैदा हुआ, वहाँ पर परवरिश हुई, वहाँ के दो बड़े अच्छे अदारों में उसने तालीम हासिल की, बल्कि एक अदारे में प्रिंसटन में, प्रिंसटन जो है कि न्यू जर्सी जो रियासत है, अमेरिका की एक छोटी सी रियासत है न्यू जर्सी, उसमें वाक़ है प्रिंसटन यूनिवर्सिटी। तो वहाँ से उसने बिजनेस में बैचलर्स किया और उसके बाद वो एक अच्छी मुलाजमत पर फायज हो गया। तो जाहिर है कि उसका तो ख्वाब था कि वो यहाँ रह रहा है, यहाँ उसने अच्छी तालीम हासिल की, यहाँ के कल्चर में उसने अपने आप को जम कर लिया था, अपने आप को असिमिलेट कर लिया था, लिहाजा इस माहौल को वो दिल से बहुत पसंद करता था, और जिस फर्म में उसने मुलाजमत की वो फर्म खुद बहुत इनफरादी हैसियत की हामिल थी, वो इवैल्यूएशन फर्म थी। इवैल्यूएशन कहते हैं किसी की कदर और कीमत मुतय्यन करना, किसी की जो हैसियत का अंदाजा करना, तो ये इसका काम था, इस फर्म का इवैल्यूएट करना बिजनेस को, ऑफ डिफरेंट कंपनीज, डिफरेंट कॉरपोरेशंस, डिफरेंट इंस्टीट्यूशंस, दिस वाज द जॉब ऑफ द फर्म। तो यहाँ पर ये एक एग्जीक्यूटिव ओहदे पर मुतय्यन था, बड़ा खुश था। जब चंगेज ने अपनी तालीम प्रिंसटन वाली ख़त्म की तो उस खुशी में आउटिंग के लिए ये यूनान चला गया। यूनान को आपको पता है अंग्रेजी में ग्रीस कहते हैं, और ये एक पुराना मुल्क है, दुनिया के कदीम मुल्कों में शुमार होता है, और ये भी कहा जाता है कि यूनान ज़माने कदीम में, यानी ज़माने कबल ईस्वी में, यूनान दुनिया की तहजीब का मरकज था। इल्म फ़न की तरक्की, इल्म फ़न की तरवीज, इल्म फ़न की इब्तदा कहाँ से शुरू हुई? यूनान से। दिस इज़ द यूनानिमस व्यू ऑफ हिस्टोरियंस, ऑफ लिटरेरी हिस्टोरियंस, ऑफ हिस्टोरियंस ऑफ आर्ट एंड हिस्टोरियंस इन जनरल। यूनान ये गया तो वहाँ ये सैर तफरी के लिए गया था, वहाँ इसकी मुलाकात एक लड़की सी होती है, उसका नाम था एरिका। द गर्ल वॉज यू नो सीम टू बी अनहैप्पी बिकॉज हर फ्रेंड क्रिस हैड अर्लियर डाइड फ्रॉम कैंसर। शी कुड नॉट डाइजेस्ट the separation from her friend, so it made her sad, it made her depressed, so she would often be in a depressed posture, she would be seen depressed. She belonged to a wealthy family of New York, and they met in Greece, where they had gone for an outing. It was a group of young people and they came together, and somehow our hero developed some kind of a friendship with the girl. So
So they became intimately connected with each other. But the girl had not forgotten her old friend. Though she accepted this man, Tengiz, as her new friend, but then she would often be lost in the recollection of her deceased friend, Chris. Erica thus stands as a symbol in the novel, because Erica is like an acronym. If you prefix AM, Erica is turned into America. Like Erica longing for her lost friend, America is also longing for her lost prestige, of her lost glory, of her lost dream of being the most powerful nation of the world. This is the analogy between the two, Erica and America. They are analogous to each other. They are similar to each other in at least one respect. And what is that? That Erica is very passionate about her friend who is no more in this world. And similarly, America is very passionate about its past glory, past grandeur, the post-1945 grandeur, when America emerged as an invincible world power. At the end of the Second World War, America emerged as the leader as far as power game in the world was concerned. So it is the dream of America to go back to that golden era of her past glory. We have Chengiz at the center of things. Chengiz goes to the Philippines. He is sent by, actually, his employers send him to Philippines from Samson Underwood. His employer, his boss, Mr. Jim, he sends him to the Philippines. The Philippines is a conglomerate of archipelago. It is a combination of islands in the, you know, northeast Pacific. The Philippines. It is known as the Philippines. He went to Manila. Manila is the capital of the Philippines. He stayed in Manila. He was sent to evaluate some firms there. It was there that he came to learn about the tragic 9/11 incident. He saw it on the TV, just as we saw it on the TV here. And when he saw the two towers, twin towers, being blasted by the intruders in two different aeroplanes, he could not help smiling. It was his immediate reaction. So this smile of his was an ironical smile, and it tells you a lot about his state of mind. On the psychological level, it tells you about how he immediately reacted to a very dismal, tragic, and unfortunate situation. The situation was the collapse of the Twin Towers, the center of world trade. They were known as the World Trade Center. The two towers taken together, the name of the place was the World Trade Center. And it was a kind of a symbolic attack on the World Trade Center to you know, shake the hegemony of America as a world power, to make America realize that its impregnability could be breached, that its impenetrability could be breached. यानी ये दिखाने के लिए कि भाई
आप जो बने फिरते हैं इतने ताकतवर, तो आपके जो ताकतवरी है इसमें भी सुराख किया जा सकता है, इसको भी हिलाया जा सकता है, इसमें भी जो वो दरार डाली जा सकती है, ए कैज्म कैन बी कॉस्ट एंड इट वाज मेंट टू शेक द अमेरिकन कॉम्प्लेसेंसी अबाउट हर पावर, कि हम बहुत ताकतवर हैं और इस बात पे उनको फख्र है. तो ये एक सिंबॉलिक अटैक किया गया फ्रॉम सम अननोन टेररिस्ट एंड आयरोनिकली ट्रेजिकली इट डिड नॉट ब्रिंग डिजास्टर टू ए लिमिटेड एरिया ऑफ न्यूयॉर्क. दिस अटैक इट चेंज द होल वर्ल्ड इन वन वे और द अदर, from the north to the south, from the east to the west, and vice versa. So this was the change. People could not pocket this change, and so was Chinggis. Chinggis was rather surprised. He was at his wit's end, as they call it, when he saw this all. Now when he returned after performing his duty in Manila, he came back to the headquarters. What was his observation? He observed that way back in the United States, people were suspicious of non-whites. People were more suspicious about those who belong to the southeastern region of Asia, the countries like Iran, Afghanistan, Pakistan. The Americans, they look at the people hailing from these countries with an eye of suspicion. It was very tortuous for the sensitive Chinggis. Chinggis is a sensitive person. All educated people are sensitive, for that matter. So Chinggis is not an exception. Chinggis was shaken when he saw that there was a kind of a change in the attitude of the general American public. They would not treat him the way they used to when he had not gone to Manila, to put it in short words. This appalled Chinggis. Chinggis को ये बातें बहुत महसूस हुई, क्योंकि एक एहसास आदमी था, वो मनीला में रहा था, वो एक कामयाब कॉरपोरेट सेक्टर का एग्जीक्यूटिव था, वो बड़ा एम्बिशियस था, उसके ख्वाब थे. ये सारे ख्वाब जब वो वापस आया तो उसको ऐसा लगा कि ये ख्वाब चिकना चूर हो गए. कैसे हुए? जब उसने लोगों के रवैये में तब्दीली महसूस की. देखिए, इट इज अ थीम ऑफ कन्वर्जन. दिस नॉवल इज अ नॉवल विद मल्टीपल थीम्स. मैंने बार बार आपको बताया कि इस नॉवल में बहुत सारी थीम्स हैं, एक थीम नहीं है, नॉट वन थीम, मल्टीपल थीम. वन ऑफ द थीम्स इज जस्ट एज आई हैव टोल्ड यू राइट नाउ, conversion. Conversion means change, transformation. Transformation का मतलब है तब्दीली. कि एक आदमी जो die hard American है, although he has come or his family has come from Pakistan, but this man feels that he is an American. He is totally assimilated himself in the American culture, in the American way of life. But when he, you know, finds a change in the looks of his friends, in the looks of his people whom he loved, he was deeply distressed. He felt extremely unhappy when he came across this kind of
attitude. Even his boss, he thought that Chinggis was not performing well, because naturally, psychologically, Chinggis becomes so disgusted that it affected his efficiency as an office worker, as a field worker. So the boss noticed this, and he realized that Chinggis was not working as enthusiastically, as energetically as he used to work before he left for Manila. So Chinggis was granted leave, and Chinggis came back to Pakistan just for a change, just for a respite. He stayed here. He grew beard, a small beard, and he returned to America. Then he was sent to Chile by his employers. Chile is, a far-flung country on the globe of the world. It lies on the western shores of the Atlantic, and it is a South American country with Spanish as its language. So Chinggis goes there, he comes into contact with the managing director of a publishing firm. He's supposed to evaluate the firm. The managing director, he observes Chinggis, and his name is Juan Bautista. Juan, J-U-A-N, Juan Bautista, B-A-U-T-I-S-T-A, who is the managing director of a publishing firm. Chinggis ko unki jo firm hai, unki jo company hai, wo bhejti hai Chile. Isliye ki ek international firm ka mulazim hai Chinggis, iska business tamam duniya mein phaila hua hai, aur kaam iska kya hai Underwood Simpson ka, ki wo companyon ki estimation karti hai, companyon ka ko assess karti hai ki kya ye fayde mein ja rahi hai company ya nuksan mein ja rahi hai. Agar fayde mein ja rahi hai to isko mazid kaise improve kiya ja sakta hai, agar ye nuksan mein ja rahi hai to iske nuksanat ka izala kaise kiya ja sakta hai, aur iske mamlaat ko straighten kaise kiya ja sakta hai. This was the job of Sampson Underwood, to evaluate the firms, business houses, business institutions. तो इस वजह से उन्होंने चंगेज को फिर भेजा कि चलो इसकी जरा आबोहवा तब्दील हो जाएगी, और थोड़ा शायद इसके ख्यालात में जो आजकल ये मुरझाया मुरझाया लगता है, उदास उदास लगता है, तो ये शायद ठीक हो जाए. इस वजह से चिल्ली भेजा जाता है. चिल्ली हम उर्दू में तो चिल्ली पढ़ते हैं, अंग्रेजी में इसको CHILLE लिखते हैं. प्लीज बी केयरफुल अबाउट स्पेलिंग्स. आपकी जो बहुत सारी गलतियां हैं जो आप करते हैं इम्तहानों में, उसमें से नुमाया गलतियां आपकी दो हैं. वन, स्पेलिंग्स, यू टेक स्पेलिंग्स टू लाइटली. आपको ये नहीं पता होता कि कैपिटल में कौन से लफ्जों को लिखा जाता है, नॉन कैपिटल में कौन से लफ्जों को लिखा जाता है. ये आपकी आम गलतियां हैं. राइटिंग, WRITTT लिखते हैं आप लोग, ये आपकी गलतियां हैं. इस तरह पंक्चुएशन आपको नहीं आती, एक्टिव पैसिव आपको नहीं आता, स्पेलिंग आपको नहीं आती, टेंस आपके वीक हैं. तो हाउ कैन यू एक्सपेक्ट टू गेट थ्रू द एमए एग्जामिनेशन विद सम काइंड ऑफ एन ऑनर, एंड हाउ वुड यू बी एबल टू जस्टिफाई योर डिग्री व्हेन यू हैव फिनिश्ड विद अस एंड एंटर्ड द प्रैक्टिकल लाइफ इन वन प्रोफेशन और द अदर.
The situation is very alarming. I have been telling you off and on, and I would again emphasize that you change your attitude towards your studies. Try to learn as much as you can about grammar, about composition, the laws of grammar and composition. ये वो स्टेज नहीं है आप, ये तो पांचवी आठवीं दसवीं में पढ़ाई जाती चीजें जिसमें आप लोग अभी तक खो रहे हैं. शौक आपको बड़ा है कि हमें अंग्रेजी करना है, तो कोशिश करें इन बातों की, अंग्रेजी को लिखना पढ़ना बोलना ये सारा सीखें. तो हम आपको उर्दू के प्रोफेसर नहीं जो हम आपको उर्दू में पढ़ा रहे हैं, ये तो आपके साथ हम मेहरबानी करते हैं कि हम आपको अंग्रेजी से उर्दू की तरफ थोड़ा सा ले आते हैं, ताकि आपके जो मोटे मोटे दिमाग हैं इनमें कोई चीज घुसे, कोई चीज बैठे जा. तो ट्राई टू बी केयरफुल, योर स्पेलिंग्स, योर टेंसेज, ये सबसे ज्यादा हेडेक है हमारे लिए कि आपको टेंसेज नहीं आते, आपको स्पेलिंग नहीं आती और आप 30 मार्का बने फिरते हैं सारे के सारे. तीन चार लड़के लड़के लड़कियां पांच होंगी 31 में से जो किसी मियार पे पूरी उतरती हैं, बाकी सारा ऐसे ही है. लेकिन कोशिश करने से आप इम्प्रूव कर सकते हैं. तो हमें तो बाद ऐसा लगता है कि सारा वन वे ट्रैफिक है, हम आपसे अंग्रेजी में बातें कर रहे हैं, आपके सर से दो दो मील ऊपर से वो चीजें गुजर रही हैं, फिर हमें उर्दू में आना पड़ता है, लगता है कि हम उर्दू के प्रोफेसर हैं. प्लीज ट्राई टू डू इट, इट इज नाउ मोर देन लेट. अब तो बहुत लेट हो गया, अब तो आप जा रहे हैं, जाने वालों को हम क्या कह सकते हैं. तो ट्राई टू बी केयरफुल अबाउट दिस एस्पेक्ट ऑफ योर सिलेबस. तो आई वॉज टॉकिंग अबाउट दिस नॉवल. अब देखिए कितनी बातें हम करते हैं, कितनी बातें हम करते हैं आपसे, यानी कितना मवाद है इस नॉवल में. इतना सारा नॉवल है और मेरा ख्याल है कि 5-6 लेक्चर से मैं इसको डील कर रहा हूँ, आपको 6-7 लेक्चर से बता रहा हूँ, और मैं जान के इसको वो कर रहा हूँ ताकि आपकी सेंसिबिलिटी, आपका विजन, इट शुड गेट वाइडेंड बाय टॉकिंग अबाउट एन अल्ट्रा मॉडर्न नॉवल. मैंने इसको अल्ट्रा मॉडर्न नॉवल कह दिया इन द सेंस के इट यू नो रिजेक्ट्स ऑल कन्वेंशंस. ये जो कन्वेंशन है नॉवल राइटिंग, इसको इसने रिजेक्ट किया हुआ है. व्हाट हैज ही डन इनस्टेड? ही हैज कम आउट विद अ न्यू काइंड ऑफ ए टेक्निक कि जनाब एक डायलॉग डाल दिया, एक ड्रामेटिक मोनोलॉग बना दिया है. एक बंदा बोली जा रहा है, एक बंदा सुन रहा है. जो बोली जा रहा है, जो बोल रहा है मुसलसल, उससे हमें कहानी पता लग रही है कि कहानी क्या है, और जो सुन रहा है उसके जेस्चर से हमें पता लग रहा है कि वेदर ही इज रिलिशिंग इट और ही इज नॉट रिलिशिंग इट. बिकॉज इट इज ए प्लेन टॉक, इट इज ए प्लेन स्पीकिंग. Mr. Changez talks very plainly to the outsider who obviously looks like an American. तो वो अपने दिल का जो गुबार है उसको अनबर्डन कर रहा है. He is unburdening what is lying heavily on his heart because he came back to. Hello. तो मैं बता रहा था आपको कि वो वहां जाता है जब चिल्ली में, तो चिल्ली में जो मालिक है पब्लिशिंग हाउस का, वो इसे गपशप लगाता है. तो कहता है यार आप लोग तो पता है कौन है, आप लोग तो अमेरिका की जंग लड़ रहे हैं, अपने खिलाफ लड़ रहे हैं. अमेरिका आप लोगों से खुश कोई नहीं है, आप यहाँ पे अमेरिका की खिदमत कर रहे हैं, उन्होंने आपको खरीदा हुआ है. खरीदना ही है ना किसी के सर्विसेज को हायर करना, तो आप तो उन जानिसारों की तरह हैं जो किसी जमाने में उस्मानी सल्तनत में सल्तनत-ए-उस्मानिया के खलीफों ने ईसाइयों में से भर्ती किए थे पैसे देकर, और उनको ईसाइयों के खिलाफ लड़ाया था. तो आप जानिसारी कर रहे हैं, ये एक ताना था, ताना आप समझते हैं टॉन्ट था. ये बात उसको ये बड़ी वो लगी नागवार कि आई एम ए जानिसारी, आई एम सर्विंग द एंड्स ऑफ अमेरिका, आई एम ए हायरलिंग, मुझे हायर किया गया. लिहाजा वो जब वापस आता है वहां से,
तो ये सारी बातें उसके दिमाग में गूंजती हैं। The echo in his mind, and he gets confused, and he finally decides to call it a day. To call it a day का मतलब है कि फैसला कर लेता है कि मैं नहीं आने जाना, and he comes. पाकिस्तान आ जाता है और पाकिस्तान में हल्की हल्की दाढ़ी उसने रख ली थी पहले ही, तो पाकिस्तान में आके वो एक रेडिकल बन जाता है। रेडिकल कौन होता है? ऐसा आदमी जो स्टेटस को रिजेक्ट करे, जो मुस्तकबल के बारे में एक ख्वाब देखता हो और जो इर्द गिर्द जो कुछ हो रहा है उसको रिजेक्ट कर रहा है, इज नॉट एक्सेप्टिंग इट। He starts talking against America. वो एक यूनिवर्सिटी में मुलाजिम हो जाता है। And what does he do there in the university? वो बच्चों को उनके उनकी ब्रेन वॉशिंग करता है, उनको अपने रिबिलियस ख्यालात से उनको आगाह करता है। Because he becomes a rebel then. He talks against America. And that is why the novelist calls him a reluctant fundamentalist. अब ये देखिए बात यहाँ आ गई। ये बातें बड़ी उम्दा हैं, ये आज के पैराए में हैं। आज जो कुछ आप चारों तरफ देख रहे हैं इनका उन बातों से ताल्लुक है कि माहौल बदल गया, मिस्ट्रस्ट कर रहा है अमेरिका, पाकिस्तान। ये देखिए ये जो नावल आया था ये हमारे जो धमाके थे उनके बाद ये नावल आया, जो हमने एटमी धमाके किए थे हिंदुस्तान के एटमी धमाकों के जवाब में उनको बताया था कि हम कोई लल्लू पंजू नहीं है, हमारे पास भी ताकत है, अगर तुम ये करोगे तो वो रिटेलिएट विद इक्वल फोर्स एंड इवन ग्रेटर फोर्स। तो उन धमाकों के बाद ये लिखा गया नावल। तो इसमें उसकी अना भी मजरूह हुई थी कि अमेरिका खुल के हमारी मदद नहीं करता। उस जमाने में पाकिस्तान और हिंदुस्तान के दरमियान बहुत चपकलिश हुई, सो मच सो दैट इंडिया ऑर्डर्ड यू नो मोबिलाइजेशन एंड पाकिस्तान हिंदुस्तान की फौजें आमने सामने थी फॉर ओवर 10 मंथ्स। इट वॉज ए वेरी टिकलिश सिचुएशन। तो इससे मोहसिन हामिद को बड़ी नाखुशी थी कि हम अमेरिका को सर्व करते हैं और अमेरिका जो है वो खुल के हमारी हिमायत नहीं करता, हमारे दुश्मन को ज्यादा वो तो ख्याल करता है हमसे। दिस वॉज अनदर पॉइंट। सो ऑल दिस इज द स्टफ ऑफ दिस नॉवल। और ये नॉवल जो है ये एक आप समझिए कि इट इज लाइक ए सिम्बॉलिक नॉवल। बातें सीधी स्टेट नहीं की जाती सिंबल में, सिंबल्स में अलामतें होती हैं, उन अलामतों को हम पकड़ते हैं एंड देन वी ट्राई टू शिफ्ट मीनिंग आउट ऑफ दोस सिंबल्स। हमने शिफ्टिंग करनी है, आपको पता है शिफ्ट का मतलब छानना होता है, हमने छानना है उसमें से आठ वो तो बुरा जो एक तरफ है और सही जो आटा है वो एक तरफ है, तो ये मैदा एक तरफ है। तो दिस काइंड ऑफ ए प्रैक्टिस दैट वी हैव टू डू। नाउ वी आर अबाउट टू वी आर कमिंग टू द एंड ऑफ दिस लेक्चर। आई एम ग्रेटफुल टू यू, आप लोगों ने माशाल्लाह 13-14 बंदे आए हैं, सारे आयशा शरीफ हैं, आयशा लियाकत हैं, आयशा हैदर हमीद हैं, हमना शफीक हैं, इम्तियाज़ आलम हैं, जाकिर बशीर साहब हैं, मुजम्मिल हुसैन हैं, कासिम हैं, सलमान हैं, सुमेरा हसन हैं, तंजीला अमजद हैं, ऑल ऑफ यू। आई अप्रिशिएट योर यू नो अटेंडिंग दिस लेक्चर एंड आई एम श्योर कि यू आर फॉलोइंग मी। आपको बातें समझ आ रही है, मैं अंग्रेजी में बता देता हूँ और मैं साथ ही उर्दू में बता देता हूँ ताकि आपको ये बातें समझ आए, क्योंकि अदब जो है वो जिंदगी की आईनादारी करता है। अब ये जिंदगी है कि अमेरिका ये भी जिंदगी का अक्स है कि वहाँ क्या हो रहा है और वो हमें क्या कह रहे हैं और हम उनके साथ क्या कर रहे हैं, ऑल दिस। तो टुमारो आई विल कंटिन्यू विद इट। ये मैंने अभी आपको बताया कि जुलाई में भी मैंने आपको एक और देनी है, वो जो होती है असाइनमेंट, उम्मीद है आपने असाइनमेंट लगा दी होगी। और उसके बाद अगस्त में आपकी एक असाइनमेंट होगी, तो फिर ये आपकी टोटल असाइनमेंट है 6 हो जाएंगी, 6 ही होंगी ना, क्यों तो भाई आयशा लिया का? यस यस सर, 6 होंगी। तो ये आप कर लेंगे और शायद आपका इम्तहान हो सितंबर में, तो वो भी इंशाल्लाह ठीक हो जाएगा आपका, तो आप मेहनत करें सर। ऑनलाइन
ऑनलाइन नहीं होगा, पहले तुम्हें बताया ना तो तुम्हें अंग्रेजी नहीं समझ आती तुम। मैंने कहा था फिजिकली होगा तुम्हारा इम्तिहान। ओके सर।